दम नहीं आवे ने रे राम राय तू संता संग तेरे तू संता संग तेरे तू संता संग भस्म की डेरी भस्म की डेरी ये होता ने होएगो भस्म की डेरी भस्म जल की पीत पवन का थंबा रक्त बूंद का गारा रक्त बूंद का गारा हाड मास ना होता ने होए गो
प्राणी क्या मेरा क्या तेरा, जैसे तरवर पंख बसेरा। प्राणी क्या जात कमीनी पात कमीनी, ओछा जन्म हमारा, ओछा जन्म हमारा। तुम शरणागत राजा रामचंद, कह रविदास चमारा, कह रविदास चमारा। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। गुरु रूप साध संगत जीओ, ये बच्चे जिहड़ा रसपना कीर्तन कर रहे सी, बच्ची सॉरी गुंजन कौर, बच्ची गुंजन कौर आप जी ने अपनी रसना द्वारा गुरु महाराज जी की पावन बाणी का मनोहर कीर्तन सुना रहे सी। हुण आप जी के सन्मुख असी सब तो पहला भाई साहब भाई मनजीत सिंह जी के
ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਚਮਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਦੇ ਹੋਏ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਆ ਕੇ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਆਪਣੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਰੱਖਣ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਨਿੱਘੀ ਗੋਚ ਬੈਠੀ ਸਮੂਸਾ ਸੰਗਤ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮਾਤਾ ਜਮਨਾ ਕੌਰ ਜੀ ਸਾਰ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵੱਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਮਿਤ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਇਨਸਾਨ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਬਚਪਨ 'ਤੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ ਉਦੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਾਂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਮੂੰਹੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਐਸੀ ਸਾਂਝ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਮਾਂ ਨਾਲ। ਉਹ ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਇਨਸਾਨ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਾਤਾ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਰਾਫਤਾ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਉਸ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ, ਪਹਿਲੇ ਹਫ਼ਤਿਆਂ 'ਚ, ਜੇ ਉਸਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਰੋਂਦਾ ਤਾਂ ਮਾਂ ਆਪਣੀ ਛਾਤੀ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਸਨੂੰ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਖਾਲੀ ਇਹੀ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਕਵੀ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮਾਂ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਉਸ ਕਣਛਾਵੇਂ ਬੂਟੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ, ਛਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਬੂਟੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਨੇ ਸਵਰਗ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕਲਪਨਾ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਮਾਂ ਰੂਪੀ ਵਰਿਕਸ਼ ਕੋਲੋਂ ਛਾਂ ਉਧਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਸਵਰਗ ਬਣਾਇਆ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹਾਦਸਾ 1984 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਤਲੇਆਮ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਦੇਖਿਆ, ਅਤੇ ਮਾਤਾ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਸਮਾਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਸਮੇਂ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਔਰ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਲੜਾਈ ਲੜਦੇ ਹੋਏ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹ ਘਾਟਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ਣ। ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰ ਲਈਏ, ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਅਣਗਹਿਲੀਆਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਡੁੱਬਦੇ ਪੱਥਰ ਤਾਰਦਾ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ਣ, ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ਣ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰ ਚਮਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜੌਲੀ ਜੀ ਔਰ ਸਾਰ ਸੁਖਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਾਰ ਕੇਹਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਸਨ ਜਾਗੋ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਰਦਾਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੀ ਕੇ, ਹੁਣ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਕੀਰਤਨੀਏ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪ੍ਰੇਮੀ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਰਾਹੀਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ ਜੀ ਨੂੰ ਕੋਰਟ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਮਾਂ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਿਆ। ਫਿਰ ਵੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਰੁਝੇਵੇਂ ਵਿੱਚੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਕੱਟ ਕੇ ਆ ਕੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਆਪਣੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਸੁਮਨ ਅਰਪਣ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਅਤੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਪਣੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਨਿਵਾਜਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਜੀ। ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਚਮਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਜੀ ਆਇਆਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
अब मिलो सहेलियो, सचड़ा नाम लेहा, रोवे बिरगा तन का, अपना साहिब संभाले साहिब संभाले पंत निकाले असा पे उथे जा असां पे उथे जा क्या जाना किवे मरेंगे कैसा मरना जेकर साहेब मनु ना विसरे
मरना होए। बिशरत क्यों जीवे, क्यों जीवे ओए जीवन, क्यों जीवे ओए जीवन। बिशरत क्यों जीवे, क्यों जीवे ओए जीवन, क्यों जीवे ओए जीवन। बिशरत क्यों जीवे, क्यों जीवे ओए जीवन, क्यों जीवे ओए जीवन। चित गए उदास आस मिल बैकी, चित है उदास आस मिल बैकी, चरण कमल रस केवल। बिशरत क्यों जीवे, क्यों जीवे ओए जीवन, क्यों जीवे ओए जीवन। बिशरत क्यों जीवे, क्यों जीवे ओए जीवन, क्यों जीवे ओए जीवन। जिनको प्यास तुम्हारी प्रीतम, जिनको प्यास तुम्हारी प्रीतम, तिनको अंतर नागी, जिनको प्यास तुम्हारी प्रीतम, जिनको प्यास तुम्हारी प्रीतम, तिनको अंतर नागी। जिनको बिसरे मेरो राम प्यारा, जिनको बिसरे मेरो राम प्यारा, से मुवे मर जागे, से मुवे मर जाहे। बिशरत क्यों जीवे, क्यों जीवे है। उदास आस मिल बैकी, चित है उदास आस मिल बैकी, चरण कमल रस पीवन। बिशरत क्यों जीवे, क्यों जीवे ओए जीवन, क्यों जीवे ओए जीवन। बिशरत मन तन रब रहया जगदीशर, मन तन रब रहया जगदीशर,
मन तन रवे मन तन रब रहया जगदीशर मन तन रब रहया जगदी पेखत सदा हजूरे पेखत सदा हजूरे नानक रब रहो सब अंतर नानक रब रहो सब अंतर सर्व रहया हर पूरे वाहेगुरु सर्व रहया हर शब्द मरो फिर जीवो सद शब्द मरो फिर जीवो सद ही ता फिर मरने शब्द मरो फिर जीवो सद ही शब्द मरो फिर जीवो सद शब्द मरो फिर जीवो सद ही ता फिर मरण न हो ता फिर मरण न हो शब्द मरो फिर जीवो सद
शब्द मरो फिर जीवो सद ता फिर मर न हो ता फिर मर न हो शब्द मरो फिर जीवो सद शब्द मरो फिर जीवो सद बिन सतगुर से बहुता दुख लागा बिन सतगुर से बहुता दुख लागा जुग चारे भर माए जुग चारे भर माई हम दीन तुम जुग जुग दाते हम दीन तुम जुग जुग दाते शब्दे शब्द मरो फिर जीवो सद शब्द मरो फिर जीवो सद ता फिर मर न हो ता फिर मर न हो शब्द मरो फिर जीवो सद शब्द मरो फिर जीवो सद हर जियो कृपा करो तुम प्यारे हर जियो कृपा करो तुम प्यारे कृपा करो तुम प्यारे सतगुर दाता मेल मिलावो हर नाम देवो आधारे हर नाम देवो सतगुर दाता मेल मिलावो हर नाम देवो आधारे हर जियो किर करो तुम प्यारे हर जियो कृपा करो तुम प्यारे सतगुर दाता मेल मिलावो सतगुर दाता मेल मिला हर नाम देवो आधारे हर नाम दे
मरो फिर जीवो सत ही शब्द मरो फिर जीवो सत ही ता फिर मरण न हो काफिर मरण न होए शब्द मरो फिर जीवो सत ही शब्द मरो फिर जीवो सत ही मन समार दुबदा सहज समाई पाया नाम अपार पाया नाम अपार हर रस चार मन निर्मल हो हर रस मन निर्मल हो किल बिक काटन मारा किल बिक काटन मारा किल बिक काटन हारा किल बिक काटन हारा शब्द मरो फिर जीवो काफिर मरण न होए काफिर मरण न होए शब्द मरो फिर जीवो सत ही शब्द मरो फिर जीवो सत अमृत नाम सदा मन मीठा अमृत नाम सदा अमृत नाम सदा मन मीठा अमृत नाम मन मीठा शब्दे पावे कोई शब्दे शब्दे पावे अमृत नाम सदा मन में जपो अमृत नाम सदा मन मीठा जी अमृत नाम सदा मन मीठा अमृत नाम सदा मन मीठा शब्दे पावे शब्दे पावे कोई शब्दे पावे कोई शब्दे पावे कोई शब्द मरो फिर जीवो सत ही शब्द मरो फिर जीवो सत ता फिर मरण न हो
साजन न हो शब्द मरो फिर जीवो सद शब्द मरो फिर जीवो सद रखी हक अपने जिस भावे तिस दे जिस भावे तिस दे नानक नाम रते सुख पाया नानक नाम रते सुख पाया नानक नाम रते नानक नाम रते सुख पाया दरगाह जापे से दरगाह जापे से दरगाह जापे से दरगाह जापे से शब्द मरो फिर जीवो सत शब्द मरो फिर जीवो सत ता फिर मरण न हो ता फिर मरण न हो शब्द मरो फिर जीवो सत शब्द मरो ता फिर मरण न हो ता फिर मरण न हो शब्द मरो फिर जीवो सत शब्द मरो फिर जीवो सत फिर जीवो सत फिर जीवो सत शब्द मरो फिर जीवो सद ही शब्द मरो फिर जीवो सद जपो शब्द मरो फिर जीवो सद ही ता फिर मरण न हो जपो ता फिर मरण न हो ता फिर मरण न हो शब्द मरो फिर जी सद शब्द मरो फिर जीवो सद जन्म रतन जिनी खटिया जन्म रतन जिनी जिनी खटिया
जन्म रतन जिन खटिया पल्ले से बन जा रे पल्ले से बन जा रे कहे नानक जिन मन निर्मल सदा रहो गुरु नाले सदा रहो गुरु नाले। जियो निर्मल बारो निर्मल जियो निर्मल बारो बारों तन निर्मल जियो निर्मल सतगुर ते करनी कमानी सतगुर ते करनी सतगुर ते करनी कमान सतगुर ते करनी कमान जन्म रतन जिनी खटिया जन्म रतन जिनी खटिया पल्ले से वण जा रे पल्ले से वण जा जन्म रतन जिनी खटिया जन्म रतन जिनी खटिया पल्ले से वण जा पल्ले से वण जा जियो निर्मल बारो निर्मल जियो निर्मल बारो सतगुर ते करनी कमान सतगुर ते करनी कमानी पल्ले से वण जा पल्ले से जन्म रतन जिनी खटिया जन्म रतन जिनी खटिया
खटिया
रतन जिनी कटिया जन्म रतन जिनी कटिया पले से वन जाए पले से वन जाए पले से वन जाए पले से वन जाए पले से वन जा रे वन जा जन्म रतन जिनी खटिया पले से वनजारे जिन गुरमुख नाम ते आया आए ते प्रवान नानक कुल उधारे अपना दरगह पावे मान जो आया सो चल सी सब कोई आई वारी है जिसके जी प्राण है क्यों साहिब मनोविसारी है दे मावा के अनुसार सतगुरु जी ने सत्कार योग माता जमुना कौर जी जिन्हों सतगुरु जी ने जिनिक श्वासों की पूंजी बख्शिश की सी सतगुरों की बख्शी हुई श्वासों की पूंजी संपूर्ण करके पिछले समा सतगुरों के चरणा चा निवाजे सन गुरमुख परिवार ने सतगुरु जी का भाणा मनते हुए उस विछड़ी आत्मा की कल्याणता लई सतगुरु जी का ओट आसरा तकिया है सतगुरां दे चरणां च अरदास अब की बार बख्श बंदे को बाहुर ना पाव जल फेरा संबत साह लिखिया मिल कर पावो तेल देहो सजन असी सड़िया ज्यों होवे साहिब सुमेल सतगुरु जी कृपा करन विछड़ी आत्मा नूं सतगुरु जी 84 ते गिड़े तो रहत करके आवागमन तो रहत करके सदैव काल अपने पावन चरणां च निवास बख्शन पिछे गुरमुख परिवार नूं अते सके संबंधियां नूं सतगुरु जी पाणा मन दा बल बख्शन सो आओ दस नूं हुक्म होया सी एक शब्द आपा सरवण कर चुके हाँ जन्म रतन जिनी खटिया भले सेवन जारे अखीरला शब्द आपा पढ़ के उस तो उपरांत समाप्ति करांगे साहिब लेखा मंगसी दुनिया देख ना भूल आओ सारिया ने माता जी नूं आपा शब्द राही अपने शब्दों के फूल भेट करने हैं सच्ची श्रद्धांजलि यही है सारिया ने सतगुरों के चरणों च अरदास करनी है सतगुरु जी कृपा करन विछड़ी आत्मा अपने चरणों च निवास बख्शन आपा
ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਆਏ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲਈ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਮਾਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਚੁੱਪ ਦਾ ਦਾਨ ਬਖਸ਼ਣ। ਆਓ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਰਾਹੀਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰੀਏ। ਸਾਹਿਬ ਲੇਖਾ ਮੰਗ ਸੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ। ਸਾਹਿਬ ਲੇਖਾ ਮੰਸੀ ਸਾਹਿਬ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਸਾਖਤੀ ਦਰਗ ਸੱਚ ਕਬੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ। ਸਾਹਿਬ ਲੇਖਾ ਮੰਗ ਸੀ ਸਾਹਿਬ ਲੇਖਾ ਮੰਗ ਸੀ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਦਰਵੇਸ਼ ਦਿਲ ਰਾਸ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ। ਸਾਹਿਬ ਲੇਖਾ ਮੰਗ ਸੀ ਹੋ ਸਾਹਿਬ ਲੇਖਾ ਮੰਗ ਸੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ, ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਨਾ ਭੂਲ। ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਨਕਾ ਲੇਖਾ ਕਰਤੇ ਪਾਰ, ਇਸ਼ਕ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਨਕਾ ਲੇਖਾ ਕਰਤੇ ਪਾਰ, ਲੇਖਾ ਕਰਤੇ ਪਾਸ, ਲੇਖਾ ਕਰਤੇ ਪਾਸ, ਇਸ਼ਕ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਨਕਾ
लेख करते पास दुनिया देख न वो, ओ लेख करते पास दुनिया देख न वो, साहिब लेखा मंगसी साहिब साहिब लेखा मंगसी साहिब लेखा मंगसी दुनिया देख न भूल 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 दुनिया देख न दुनिया देख ना भूल। राम कली महला तीजा अनंत एक ओंकार सतगुर प्रसाद अनंत पया मेरी माए सतगुरु में पाया मुर्ता पाया सहज सती मनव किया बधाइया शब्द गवाया शब्दों तक हरि के रामन दिली वसाया जय नाम करंदो सतगुरु न पाया हे मन मेरे तू सदा हर नाने हर नाल रहो तू मन मेरे दुख सब सारना अंगीकार कर तेरा कर सब भवाना सब नांगला समरथ स्वामी सो क्यों न विसारे हे नानक मन मेरे सदा हर नाने सच साहेबा क्या नहीं करते रे करता तेरे सब है जिसने सोपावे सदा सुख सलाह तेरी नाम बसावे नाम के मन वसिया वच शब्द कने रे कह नाम सच साहेब क्या नहीं करते रे सचा नाम रा सच नाम आधार मेरा जिन पुखा सब गवाईया सां सुख मन आए वसिया अगली इच्छा सब सदा कुर्बान कीता गुरु चुकों जिस दिया है बड़े आईया ऐह नानक सुनो संतोष बतरो प्यारो सच्चा नाम सतारो वाजे पंच बतकार सभागे कार सभागे शब्द वाजे कार करतारिया पंच गुरु दुदवास कीते काल पंतक मारिया हर पाया दीन को से नाम हर के लागे कह नानक जैस को आदत करें नहद बाजे नंद सुनो मट पागी को सगल मनोरथ पार ब्रह्म पाया उतरे सगले सुने दुख रोग संताप उतरे सुनी सच्ची वाणी संत साजन पे सबसे पूरे पुरते जान सुनते मुन कहते सतगुरु दया भरपूरे बिनवंत नर तू चरण ला आज अरहतुरे श्लोक पावन गुरु पाणी पिता माता तक महत दिस रात कोई दाई दाया खिले सगले जगत चंगे आया बुरे आया वाचे धर्म हजूर करमी अपनी के नेड़े के दूर जिन्नी नाम ते आया गए मुश्किल नानक ते मुकुज ले के ती छुट्टी ना जिन्नी नाम ते आया गए मुश्किल काल नानक ते मुकुज ले केती छुट्टी ना होया पुल्ला देखे मां दे उसी सारे प्यार सतपते बुलाओ जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह तुठा Thank you.
तुम ते होए सो आज्ञा तुमरी गात मित नानक दास तुमरी गात मित नानक दास तोरे आगे अरे दास हमारी कहो नानक सब नाउ न जाने कहो नानक सब नाउ न जाने मेरा मौला जी सतनाम श्री वाहेगुरु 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 तोरे आगे अरदास हमारी जियो पिंड सब तेरा कहो नानक सब तेरी वडियाई कोई नाउ न जाने मेरा अरदास एक ओंकार वाहेगुरु जी की फतेह श्री भगवती दी सहाय वार श्री भगवती जी की पातशाही दसवीं प्रथम भगवती सिमरकै गौर नानक नहीं दिहाए फरंगत गौर ते मरदास राम दसम सहाय अर्जन हर गोविंदो सिमरो श्री हर आय श्री हर कृष्ण दिहाइय जिस डिठ सब दुख जाए तेग बहादुर सिमरिय घर नौनित आवै धाय सब थाई हो सहाय दसवें पातशाह साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज सब थाई होना जी सहाय दसाहा पासाइया जी जोत श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज सब थाई होना जी सहाय आप जी दे पावन पार दर्शन दीदार ध्यान दरखास बोलो जी पंजा प्यारियां चौहान साहबजादियां चालियां मुक्तियां हठियां जपियां तपियां जिन्हां नाम जपिया वंड छकिया देख चलाई देख वाही देख के अंडर कीता तिन्हां प्यारियां सचारां दी कमाई दा ध्यान दरखास बोलो जी जिन्हां सिंघां सिंघणियां ने धारां हेत सीस दिते वन वन कटवाए खोपड़ियाँ लुहाइयाँ चरखणियाँ ते चढ़े आरियां तंचरवाए गुरद्वारियां दी सेवा लई कुरबानियां कीतियां तारम नहीं हारिया सिखी केसां सुआसां संग निभाए तिन्हां दी कमाई दा ध्यान दरखास बोलो जी पंजां तख्तां सरबत गुरसाना दा ध्यान दरखास बोलो जी प्रथमें समूह खालसा जी की अरदास है जी समूह खालसा जी को वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु चेत्यावन का सरकार सर्व सुख होवे जहाँ जहाँ खालसा जी सह तहाँ तहाँ रक्षा रह देख देख फतेह वर्द की पैज पंथ की जी श्री साहेब जी सहाय खालसा जी के बोलवा बोलो जी सिखान सिखी दान केस दान रह दान विवेक दान सहा दान भरोसा दान दाना सरदार नाम दान श्री अमृतसर जी के दरसान इसनान चौकियाँ झंडे होंगे जुगो जुग अटल धर्म का जयकार बोला जी सिखा दा मनी वा मातू जी मदा राखा अवकार प्रकवाहे हे नमाणिया दे मान तानिया दे तान ओटियां दी ओट ने आसरों दे आसरे मेहरवान दयावान दसाहा पासाइया दी जोत शब्द गुरु जुगो जुग अटल तान तान सतगुरु साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज हे वाहिगुरु जी आप जी दे पवित्र चरण अरदास बेनती है सतगुरु जीओ गुरमुख जन्म सवार दरगह चलिया सच्ची दरगह जाए सचा पिड़ मल्या दे महावाक अनुसार आप जी दे दार घर दे सरदालू गुरु प्यारे गुरु सवारे सत्कार योग माता जमुना कौर जी
जितने को श्वासा की पूंजी आप को लेके मातृ संसार से आए सन अपने जीवन यात्रा संपूर्ण करदिया अपनी गृहस्थी परिवार बच्चों की पालना करदिया नाम जपदिया सिमरन करदिया पातशाह सेवा निभाते हुए महाराज हुक्म मुताबक पिछले दिनी अकाल चलाना कर गए सन उन्हां दी आत्म शांति कल्याणता निमित उन्हां दे सरबत परिवार बच्चों वालों अपने ग्रह विखे परसों रोए तो दुरकी बाणी आई तिन सगरी चिंत मिटाई दे श्री अखंड पाठ आरंभ होए अज निर्विघनता सहर सेवक परिवार के ग्रह विखे पाठ साहिब जी संपूर्णता हो उपरंत गुरु घर के विच परिवार ने कीर्तन के दीवान सजाए हैं सजे हुए दीवाना विच गुरबाणी के शब्द कीर्तन नाम सिमरन आनंद साहब की पावन बाणी का उच्चारण होया है सतगुर जी पावन गुरबाणी पढ़दियाँ सुनदियाँ कीर्तन की हाजरी भरदियाँ होइयां अनेक ही गलतियां भुलां नूं बख्श लैणा अगों रहे पावन गुरबाणी का शुद्ध उच्चारण बख्शन अपनी मेहर करनी सतगुरु जी पढ़ी सुनी गुरबाणी का भाव सरबत परिवार बच्चों के ते संगतां दे हरदियां विच वसाउण हाजरियां अपने दर ते प्रवान करनिया जी आए करों सफले करने अपने दरों घरों नामदान सिक्खी दान दे रोकता ते सरबत परिवारां दे भी सुख शांति बख्शना जी सतगुरु जीओ परिवार वालों संगतां वालों बेअंत माया अरदासां दी हाजर होई सरबत दी अरदास भेट माया सफरी कानी खजाने भरपूर कानी कमाइया दे विच बरकत बच्चियां नूं तंदुरुस्तियां और सिखी जीवन ते नाम दियां दातां बख्शिश कानी अपने चरण कमलां दी प्रीति बख्शना सतगुरु जीओ बेनती है आप जी दे चरणा दे विच माता जमुना कौर जी वास्ते बेनती है सरबत संगत परिवार वालों पढ़ी सुनी गुरबाणी पाठ कीर्तन का महात्म परिवार ने सेवा कीती है गुरु घर के वास्ते ऐसी दी सेवा हुई है परिवार बच्चों वालों महाराज सेवा सफली करनी पातशाह सेवा का महात्म अरदास की शीतलता माता जमुना कौर जी की जीव आत्मा प्रदान करना सदी भी काल अपने चरणा निवास देना जी आत्मक शांति बख्शना आवागमन तो मुक्ति देना चौरासी के गेड़ तो बचा के रखना महाराज माता जी के गुण ओगन ना चितार दिया देहो सजन असीसणिया जो होवै साहिब सोमे अपने चरणा विच मेल लैना पिछे परिवार दे सिर ते मेरा भरिया हथ रखना अपने भाणे विच राजी रखना नाम बाणी दा सहारा तंदुरुस्तियां गुरसिखी जीवन परिवार नूं मिलवरतन परस्पर प्यार एकता बख्शना सरबत परिवार नूं माता जी दे पाए होए पूरनिया ते चलण दा बल बख्शना गुरु घर के नाल सरबत परिवार को जोड़ी रखना मेहर करनी पातशाह जी इस वेले परिवार वालों संगतां की सेवा लई पावन कड़ा प्रशादी देग लंगर प्रसाद हाजर है दर परवान होवे परवान होया प्रसाद सा संगत दे विच वरते जो जी सके पवित्र नाम सतनाम श्री वाहेगुरु जपे पावन हुक्मनामे दी मेहर करो होइयां भुलां दी खिमा बख्शो जी सुख होवै नाम चित आवै नानक नाम चढ़दी करा तेरे भाणे वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह बोले सोनिहार वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह
नाम श्री वाहे गुरु साहेब जीओ सबना मरना आया वे छोड़ा सबना पूछो जाए सियानिया आ गए मिलन के ना क्या जाना कि वो मरेंगे कैसा मरना होए जेकर साहिब मनो न विसरे ता सैला मरना होए जेकर साहिब मनो न विसरे ता सहला मरना होए सुख होटल गुर सेविए ऐनिस सहज सुभाए दर्शन परसिए गुके जनम मरण दुख जाए वाहेगुरु साहेब जीओ सोरठ महला नौवा जो नार दुख में दुख नहीं माने सुख सनेह अर्पै नहीं जाके कंचन माटी माने जो नर दुख में दुख नहीं माने सुख सने अर्पै नहीं जाके कंचन माटी माने रहो नह निंदिया न उस्तत जाके लोग मोह अभिमाना हर सोग ते रहे नियारो नाही मान अपमाना आसा मनसा सगल त्यागे जग ते रहे निरासा काम क्रोध जह पर से नहन ते कट ब्रह्मो निवासा गौर कृपा जह नरको कीनी तै एह जुगत पछानी नानक लीन पयो गोबिंद स्यों ज्यो पानी संग पानी गौर कृपा जह नरको कीनी तै एह जुगत पछानी नानक लीन पयो गोबिंद स्यों ज्यो पानी संग पानी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सन्मान जो गुरु की साजी नवाजी साध संगत आप जी जुड़ बैठे हो सत्कार योग माता जमना कौर जिन्हों के बारे जितना कहा जाए उतना ही थोड़ा है क्यों क्योंकि उन्होंने परिवार बच्चों देख के पता लगता है एक सियाना मनुख है उदों अंदाजा लगा लेंदे जो किसी बाग नूं वेखदा किसी बगीचे नूं वेखदा है कि अंदाजा लगा लेंदे इस बाग का जिहड़ा माली है कितना सोहना होगा जिसने बाग इतना सुंदर ये बगीचा लगाया है जिसने इसकी सेवा की इस बाग की माली कैसा होएगा। तो इस तरह सात संगत परिवार को देख के पता लग रहा है माता जी के जीवन का और सात संग किवें उन्होंने अपना सोहना जीवन इस संसार के अंदर बतीत किया है क्योंकि हुक्म है अंदर सब को बाहर हुक्म ना कोई ये सारी कायनात जितने जीव जंतु हैं प्राणी मात्र ये सारे मालक के हुक्म दे विच
ਹੁਕਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਤੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਤੁਰ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਮੌਤ ਇੱਕ ਅਟਲ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਜਿਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਚ ਸਕਦਾ। ਚਾਰ ਕੁੰਭ ਕਾਲ ਕੇ ਵਸ ਕਹਾਂ ਜਾਈਏ ਕਾਲ ਤੇ ਨਸ, ਜਲ ਕਹਾਂ ਥਲ ਕਾਂ ਗੌਣ ਗਗਨ ਕੇ ਗੌਣ ਕਹਾਂ, ਕਾਲ ਕੇ ਬਣਾਏ ਸਵੈ ਕਾਲ ਹੀ ਚਬਾਏਂਗੇ। ਸਾਰੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਨੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਕਾਲ ਭਗਵਾਨ ਹੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੋਰਠ ਮਹਿਲਾ ਨੌਵਾਂ, ਜੋ ਨਰ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਾਨੈ ਸੁਖ ਸਨੇ, ਹਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਾਕੈ ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੈ। ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਬਹੁਤਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ, ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਘਬਰਾਹਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਸੁੱਖ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਸੁੱਖ ਸਨੇ ਹਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਾਕੈ ਅਤੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਡਰ ਭੋ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਅੰਦਰ ਸਹਿਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੈ ਅਤੇ ਸੋਨੇ ਨੂੰ ਮਿੱਟੀ ਸਮਾਨ ਜਾਣਦਾ ਹੋਵੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਐਸੇ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਿਵਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਕਥਾ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮਸਕੀਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਥਾ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਆਪਣੀ ਕਥਾ ਦੌਰਾਨ ਕਿ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਵੀ ਸੰਤ ਤੁਕਾਰਾਮ ਜੀ ਹੋਏ ਨੇ, ਸੰਗਤ ਤੁਕਾਰਾਮ ਜੀ ਨਾਮ ਦੇ ਰਸੀਏ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸਤਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਧ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਧਾਂਗਨੀ ਉਹ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੰਗਾ ਇਸਨਾਨ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਸਨ ਅਤੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਕੀ ਦੇਖਿਆ, ਸਾਧ ਸਿੰਘ ਸੋਨੇ ਦਾ ਹਾਰ ਪਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤਾ। ਪਿੱਛੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਇਸਤਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਰਤ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਸੰਤ ਤੁਕਾਰਾਮ ਜੀ ਨੇ ਹਾਰ ਸੋਨੇ ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਅਤੇ ਪੈਰ ਨਾਲ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ। ਜਦੋਂ ਪੈਰ ਨਾਲ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ ਕਿਸ ਖਿਆਲ ਨਾਲ, ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸਤਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ ਸੋਨੇ 'ਤੇ ਲੁਭਾਏਮਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਕਾਮਣ ਲੋੜੈ ਸੋਇਨਾ ਰੂਪਾ ਮਿੱਤ ਲੋੜੇ ਸੋ ਖਾਂਦਾ ਤਾ, ਨਾਨਕ ਪਾਪ ਕਰੇ ਤਿਨ ਕਾਰਨ ਜਾਸੀ ਜੰਪੁਰ ਬਾਂਧਾ ਤਾ। ਅਤੇ ਇਸਤਰੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਕਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੋਨੇ 'ਤੇ ਲੁਭਾਏਮਾਨ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਸੋਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਗਹਿਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹਨ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿਤੇ ਮੇਰੀ ਇਸਤਰੀ ਸੋਨੇ ਦੇ ਹਾਰ ਨੂੰ ਵੇਖ ਨਾ ਲਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਧ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇੰਨੇ ਚਿਰ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਰਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸਤਰੀ ਨੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਅਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੰਤ ਜੀ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਂਦੇ ਪਏ ਹੋ। ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਤ ਤੁਕਾਰਾਮ ਦੀਆਂ ਭੁੱਬਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਲੰਘੇ, ਤੂੰ ਹਾਰ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਔਰ ਕਹਿੰਦੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸੋਨਾ ਦਿਸਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣ ਲੱਗਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਵਿਚਾਰ ਨਾ ਜੇ ਚੁੱਕਣ ਦੀ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੰਤ ਜੀ ਸੋ ਮਿੱਟੀ ਉੱਤੇ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹੋ, ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਵੀ ਅੱਜ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਲੰਘ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਗਈ। ਤੇ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇਸਤਰੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਗੇ ਲੰਘੇ। ਮਾਈ ਭਾਗੋ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹੋ, ਸਾਸ ਮਾਈ ਭਾਗੋ ਦਾ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਮਾਤਾ ਭਾਗੋ ਜੀ ਨੇ ਸਾਸਨ ਜੰਗ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ 40 ਮੁਕਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ, ਜੰਗ ਵੀ ਮਹਾਨ, ਉੱਥੇ ਮਾਤਾ ਭਾਗੋ ਜੀ ਸਾਸ ਮਾਤਾ ਭਾਗ ਕੌਰ ਨੇ ਜੰਗ ਕੀਤਾ ਬੜੀ ਦਲੇਰੀ ਨਾਲ। ਸੋ ਸਾਸਨ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਇਸਤਰੀਆਂ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਹੈ। ਮਾਤਾ ਖੀਵੀ ਜੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਲੰਗਰ ਦੌਲਤ ਵੰਡੀ ਹੈ ਰਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖੀਰ ਕਿਆਲੀ, ਮਾਤਾ ਖੀਵੀ ਜੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਮਹਿਲ ਸਨ, ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਹਿਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸਤਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਤੇ ਲੰਗਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਲੰਗਰ ਦਾ ਇੰਚਾਰਜ ਸਨ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਲੰਗਰ ਦੀ। ਤੇ ਸਾਸਨ ਗਰੀਬ ਗੁਰਬਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਲੰਗਰ ਛਕਾਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਸਤਰ ਵੀ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਸਨ ਤਨ ਦੌਲਤ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਦੇਸੀ ਉਦਯੋਗ ਦੀ ਖੀਰ ਬਣਦੀ ਸੀ,
महाराज कहते ने सत्ता बलवंड लंगर दौलत वंडी है रस अमृत खीर गया नी। ते माता जी का इतना सोहना लंगर का इंतजाम सी। माता गंगा जी ने वेख लो, गुरु अर्जन साहब जी के महर, माता भानी जी का इतिहास पढ़ के वेख लो, माता गुजर कौर जी का इतिहास पढ़ के वेख लो। तो इस करके सिख समाज के अंदर सिख बीबिया का बहुत योगदान है। तो परिवार नहीं देख के लगता है कि सास माता जी का कैसा जीवन होएगा, क्या बच्चे चंगे पासे लाए हैं, गुरु घर की सेवा में जोड़े हुए बचपन तो ही। और माता जी उम्र वेखो सास 95 साल की सी, 95 साल दे सन। और देखो पौड़ियां ते उतरना चढ़ना ये भी पता लग्या है, जब इत्थे हुण कीर्तन का समागम सी ना 84 का, ते माता जी ने पहली तरीक नूं भी कीर्तन सुनिया, लाइव 2 तरीक नूं भी कीर्तन सुनिया सात संगत उन्होंने बैठ के, और कीर्तन का आनंद रस लिया सात संगत जी। उस तों बाद उन्होंने दी तबीयत अचानक खराब हुई है, तो इस तरह फिर मालक का भाणा वरत्या, क्योंकि जाना सारिया ने है, इत्थे रहना किसी भी नहीं सात संगत, ये मुसाफरखाना है, ये एक सरा है, ये दुनिया झूठी है, नासवंत है, हरेक ने संसार तो अपनी वारिस चले जाना है, जो आया सो चल सी, सब कोई आई वारी है। तो गुरु साहिब कृपा कर, आप सारी संगत ने मिलके अरदास कीती है कि व्यर्था कदे न होवई जन की अरदास। गुरु महाराज अरदास प्रवान कर, ते माता जी नु सदी विकार अपने चरण निवास देन, ते पिछे परिवार नु पाणी च राजी रखन, परस्पर प्यार गुरु घर की सेवा सभा नाल ते परिवार जुड़िया रवे, ये अरदास बेनती करदे हां। हुण मैं बेनती करांगा सरदार बाबू सिंह जी दुखिया सात सिंह जो के ओ परिवार वालों आईया संगतां दा धन्नवाद करनगे। सरदार बाबू सिंह जी दुखिया चेयरमैन ओ आप सारिया का परिवार धन्नवाद करनगे। सो बहुत बहुत धन्नवाद सारिया का। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। परम सत्कार्यो गुरु रूप शासन प्रति प्रवान करना, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। अज आप माता जमुना कौर के निमित उन्होंने अंतिम अरदास भोग उस समागम सारे जुड़ बैठे। कोई भी समागम, कोई भी गुरसिखां दा कोई भी प्रोग्राम वो गुरु की गोद के बिना अधूरा होगा। जिथे किथे भी सिख परिवार जिथे भी वसदा है रहिंदा है, वो गुरु की निघी गोद का आसरा लैके ही सारे प्रोग्राम खुशी दे दुख दे होर उत्थे ही आके अपना सारी गल्लां उत्थे ही पूर्त करदा है। आप सारे जुड़ बैठे हो माता जमुना कौर दे निमित। मैं ज़्यादा कुछ ना कहिंदा, इन्ना जानदा कि पिंड तों लैके इत्थे तक आपां उहनां दे प्यार दा सत्कार दा माण दा बोल दा बहुत निघ मानिया। ये नहीं कि उहदे पुत्तर सरदार मोहन सिंह राजा सिंह होर दोनों बैठे उन्होंने माणिया, आपां सारे बहुत से बैठे हैं। क्यों जदों भी माता ने किथे आना हरेक नाल पहले बेटा शब्द लाना, उहदे अंदरों एक आवाज़ निकलदी सी बेटा, बाद विच उस बंदे दा नाम जो भी होए, मैं मिल गया, आप मिल गया, कोई मिल गया। ये हुंदी है रहणी ते बहणी दा जो असर। सच्ची गल यह है जब ये बुजुर्ग मातावां जिन्होंने इन्ना समय जीवन व्यतीत किया है, उन्होंने अपनी पंथ का अपने बरादरी का जो रूप देखा है वो हर कोई तो देख भी नहीं सकता। इन्नी उम्र सच्चे पातशाह सारे नूं बख्शदा नहीं। टाइम बारे तो वो तो यह है मरण लिखाए मंडल में आए,
पहले वो तय हो जाता है कि इसकी मृत्यु किसी भी बंदे की कोई हो वारी आपो अपनी के नेड़े के दूर जाना सारे ने पर जदों भी कोई मां जाती है ना सच जाने दुनिया उस वेले बड़ी सुनी हो जाती है शायद करके दुनिया उजड़ जाती है जिस वेले मां जाती है उस वेले दुनिया संयमी जो लेखक होते हैं वो कहते हैं सुनी हो जाती है अज जिन्हें भी इस संसार वड्डी वड्डी कंपनियां वड्डी वड्डी स्टेटां वड्डे वड्डे कारखाने वड्डे वड्डे देश चला रहे हैं ये उन्होंने घमंड हो जाता है कि मैं चला रहा हूं जो उस पद पे आ जाता है ना वो कहता बस मैं चला रहा हूं ऐ जा एक घमंड किसी पुत्र नु भी आ गया मां दस तू मैंने इन्ना वड्डा पार पोस किया अज मैं इत्थे पहुंच गया जिन्हों बुलंदियां कहंदे ने मां ने कहा चके बेटा बहुत चंगा मेरे वास्ते तू कुछ कर सकता है ये होर भी चंगा ते मां ने कहा जदा बेटा ठीक है अज तू जो है रात नु लंगर प्रसाद छक के ना तू मेरी गोद च सो मां एक होएगा मैं हूं इतना बड़ा हो गया कहता पुत्र तू जितना भी बड़ा हो गया है पर अब तू मेरी गोद च सोए मां तेरा हुक्म समा रात बच्चा अपनी मां दे नाल सो गया गिलास है पानी का मान रखा थोड़ा समय बाद वो पानी का गिलास खुल जाता है बिस्तर पे जिथे उसका बच्चा सोया हुआ है बच्चा यकदम खलबला के उठ जाता है ओहो मां ये तो गिला हो गया मैं कैसे सो सकता हूं मां ने कहा बेटा कोई नहीं फोन इस पास सो जा मैं उधर सो जा मां तू किवें सोएगी ये तो गिल्ला पे है नहीं मान के बेटा तू इधर सो जा मैं उधर सो जा गल्ला हो रही है कहंदा मां ये तू नहीं गिल्ले बिस्तर कहंदा बेटा गल सुन जदों तू छोटा सी ते तुसी जदों इस बिस्तर नूं गिला कर देंदे सी ते मैं उत्थे सो के तैनूं ते सुखे च पाता तू तां जाके उत्थे पहुंचया पर तू मां दा दर्द ए कदे मन च घमंड ना लाई कोई मां शब्द दा मां किसी दी होए बिना मां ते कोई है नहीं मां तो वांझा कोई नहीं सारे मां ते पैदा होए ठीक है आज पर कमली शिशु पैदा हो रहे हैं वो एक वक्री जी गल है पर मां दा ऋण औलाद कितनी ऊंची चली जाए कितनी धनवान हो जाए सच जानियो मां दा कर्ज कोई नहीं चुका सकता हाँ आप उसकी सेवा कर सकते हैं उसका सत्कार वास्ते कुछ कर सकते हैं ये परिवार भी औसाई माता की सेवा की है धन्यवाद दे पाता हूँ सत्कार वास्ते बहुत बहुत गुरु घर सेवा की है माँ ने प्रति सत्कार हरेक इंसान अपनी माँ ने प्रति सत्कार आना चाहिए क्योंकि आज के समाज माँ प्यो की इज्जत सच्चे जाने बहुत कुछ घट रही है ये जमाने का पर जे आप पास पूरा वतन रूम ते आवांगे ना सारी संगत ते सच जानियो ओही फिर समृद्धि ओही विशालता ओही निर्वैर जिंदगी दा आनंद आप ताई मान सकते हैं जदों मां दे सिखाए कदम ते परिवार ने सिखाए कदम ते चल सकते कहण दा भाव जिन्ने आज सूरमा बने बैठे ने ओ मां ने उन्हां नूं ढालिया त
ਤਾਂ ਉਹ ਇਸ ਕਾਬਲ ਬੰਦਾ ਪਹੁੰਚਦਾ। ਔਰ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਇਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਬਚਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕੁਛ ਬੋਲਾਂਗੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਤਾਲਾ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਚੁੱਪ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਓ ਮਿਲੋ ਸਹੇਲੀਆਂ, ਆਓ ਮਿਲੋ ਸਹੇਲੀਓ, ਸਤਿਨਾਮ ਨਾਮ ਨਾਮ ਇਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦਾ ਲਾਹਾ ਇਹ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਾਮ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਵਿਛੜੀ ਰੂਹ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਦਾ ਇਹ ਲੋਕ ਸੁਖੀ ਪਰਲੋਕ ਸੁਹੇਲੇ ਨਾਨਕ ਨਾਨਕ ਆਪੇ ਮੇਰੇ ਉਸ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਅਵਸਥਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਏ ਕਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ, ਪਰ ਸਮਾਜ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਆਓ ਮਿਲ ਕੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਤਾ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਰੱਖੇ। ਸਾਧ ਆਪ ਸਾਰੇ ਜੋ ਇੱਥੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੁੱਖੀ ਸਾਂਝ ਵਰਤਾਉਣ ਆਇਓ, ਪਰਿਵਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਔਰ ਇਸ ਕਲੋਨੀ ਸਮੂਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਤਿਲਕ ਵਿਹਾਰ ਮੁਖੀ ਸੰਗਤ ਗਣ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਚੰਦਰ ਵਿਹਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਬਾਬਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲਵਾਣਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਦੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਮੰਗੋਲ ਪੁਲ ਦੀ ਸਮੂਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੁਖੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਨਿਹਾਲ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਐਮ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸੁਲਤਾਨਪੁਰੀ ਦੀ ਆਈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਰੋਣੀ ਸੈਕਟਰ 16 ਤੋਂ ਜੋ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਮੂਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਸੈਕਟਰ 23 ਤੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸੰਗਤ ਆਈ, ਉਸ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਗਾਰਡਨ ਖਿਆਲਾ ਮਜਨੂੰ ਕੱਟੀ ਲਾ ਇਹ ਜੋ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੁਖੀ ਗਣ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਰਾਜਾ ਗਾਰਡਨ ਤੋਂ ਜੋ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਗ੍ਰਾਮ ਪੰਥਲਾ ਦੌਂਗੜਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੋਂ ਜੋ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ। ਨਾਮ ਦੀ ਲਿਸਟ ਬਹੁਤ ਲੰਬੀ ਹੈ, ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਨਿਮਰਤਾ ਸਹਿਤ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝ ਵਰਤਾ ਕੇ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਲੰਗਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਉਹ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਛੱਕ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਰਦਾਰ ਰਾਜਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਆਉਣ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹਾਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਜਹਾਰਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਰਸਰਾ ਭਰਪੂਰ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹੁਕਮ ਅਨੁਸਾਰ ਸਭ ਸਿੱਖਣ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਾਨਿਓ ਗ੍ਰੰਥ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨਾ ਅਦਾ ਕਰਨਗੇ ਔਰ ਮਾਤਾ ਦੇ ਨਿਮਨ ਕੋਈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਡਾਲਣਗੇ। ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਚਮਰ ਤਖਤ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸਾਜੀ ਨਿਵਾਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਗੁਰੂ ਪਿਤਾ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਫਰੀਦਾ ਦਰਿਆਵੇ ਕੰਨੇ ਵਗਲਾ ਬੈਠਾ ਕੇਲ ਕਰੇ ਕੇਲ ਕਰਨ ਦੇ ਹੰਝਨੋਂ ਅਚੰਤੇ ਬਾਜ ਅਚੰਤੇ ਬਾਜ। ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਤਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਹੱਸਦੀਏ ਬੋਲਦੀਏ ਖੇਡੀਏ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਸਦਿਆਂ ਬੋਲਦਿਆਂ ਕਦੀ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਬਗਲਾ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕੰਢੇ 'ਤੇ
खेल ब्याह करता है कि लोल ब्याह करता है उसनों की पता कि बाज रूपी मौत उसके सिर से मंडरा रही है उसने उसके जपट्टा मारना है तो उसकी मौत हो जानी है। सतसंगत जी मैं कोई बुलारा नहीं ना ही मैनू कोई बोलन का अनुभव है बस मन में भी बुलबुला सीगा कि माता के जीवन के बारे आप जी के सामने कुछ संक्षेप कुछ गल रखा तो सब तो वड्डी गल जो है वो मैं कोटानकोट अकाल फल का धन्यवाद करने वास्ते आया हाँ तो आप सारिया सियासत माता का जन्म पाकिस्तान विखे होता है उत्थे ही आनंद कारज होता है पिता छोटे मोटे व्यापारी हैं 1947 की वंड होती है और राजस्थान हिंदुस्तान विखे आ जाते हैं सानू जिहड़ी जमीन मिलती है बहुत ही घट उपजाऊ होती है उस दे विच इन्ना अनाज आता है कि साडा घर का खर्चा भी पूरा नहीं होता। पिता जी जो कि छोटे मोटे व्यापारी सन पिंडां विच आए उन्होंने कोई कम कोई नज़र नहीं आता सी कि मैं की कम करा पिता जी तांगा घोड़ा चलाउण दा फैसला लैंदे हन तांगा घोड़ा चलाउंदे हन जो कि व्यापारी सन पल्ले पैसा भी सी साडा एक परिवार भी विशाल परिवार सी साढ़े घर दियां जिहड़ियां रिक्वायरमेंटां सी जरूरतां सी पिता जी सारियां पूरियां करदे सन पता लगा पिता जी ने भी दसिया ते पिंड वालियां ने भी दसिया कि जदों वड्डे भरा मोहन सिंह का जन्म होया ते बहुत वड्डी छट्टी कीती सी इस तरह की छट्टी कोई विरला ही करदा सी समा गुजरदा है घोड़ा चलाना कर जांदा है पिता जी होर लैंदे ने वह भी अपाविज हो जाते हैं पिता जी सोचते हैं कि यह कम मैं रास नहीं आ रहा है कम छड़ देंगे पिता जी फिर मेहनत मजदूरिया आ जाते हैं परिवार भी बढ़ना शुरू हो जाता है पूरे घर का बोझ पिता जी के सिर से आ जाता है कम के तौर पर एक मेहनत मजदूरिया खेतों में कम करना माता वेखती है कि पिता जी कले हैं परिवार का बहुत ज़्यादा है तो माता जी जिवें मन बनाती है तो कमर कसे करती है कि मैं अपने पति दे नाल मोढ़े नाल मोढ़ा मिला के मैं मेहनत मजदूरी करांगा तो मैं पति नूं अपने सहयोग करांगा माता नूं जो भी कम मिलता हैगा खेतीबाड़ी विच माता पिता दे नाल वो अपने सारे ही मजदूरियां करती है पिता जी साढ़े मेहनती का सन थोड़े अणखी भी सन कुछ ऐसा गल्ला जो पिता जी नूं चंगी नहीं लगदियां सन जिवें पिंडां दे विच दो दो तीन तीन दिन बिजली नहीं आउंदी सी ते आटा पीसण वास्ते चक्की ते रख आउंदे सन आटा पिस के नहीं आउंदा सी फिर आपां की करदे सी कि पिंड अपने अपने गुआंढियां तों कोई डोंगा कोई थाल बन के लै लैंदे सन जदों आटा पिस के आ जांदा सी ते उहनूं वापस कर दिंदे सन पिता जी नूं इह चंगा नहीं लगदा सी घर विच आटा पिसण दी चक्की सी पिता जी दा माता उत्ते इक प्रेशर हुंदा सी कि तुसीं इह जिहड़ा मंगदे हो मैनूं चंगा नहीं लगदा घर विच सारा कुछ है तुसीं इह दाणे आप पिसिया करो माता सवेरे 4 बजे तड़के उठती है असीं जदों सो के उठदे हां ते माता 8-10 किलो दाने पीस लैंदी है उस तो बाद घर का काम है गावां ने उन्होंने पट्ठे पाउणा दुध चौणा सारी मेहनत करनी उस तो बाद फिर मेहनत मजदूरी करनी मैं कई बार वेख्या सी कि जदों माता थक हार के वो कमर सिद्धी करन वास्ते थोड़ी मंजे ते लंबे होंदे सन तां पिता जी आवाज़ मारदे सन ते उसी आवाज़ दे विच उठ जांदे सन दूजी आवाज़ दा पिता जी नूं मौका नहीं दिंदे सन पिता जी ने जो भी हुक्म देना जो भी फैसला लेना माता ने ना नहीं करनी नाल तुर पैना
समा गुजरता है। पिता जी की एक बहुत वड्डी ख्वाहिश सी कि मेरे बच्चे पढ़ लिखा, भावें उन्हां कोल कोई ऐसा काम नहीं सी, फिर भी चाहते सी कि पढ़ लिखा। वड्डे भरा मोहन सिंह अठवीं पास करके फिर उन्होंने नवी दसवीं ग्यारहवीं ओपन की, दास ने भी छेवीं क्लास पास की। उस तो बाद असीं दिल्ली आ गए। दिल्ली आ के असीं अपना मेहनत मजदूरियां करके अपना ठिया ठिकाना बनाया। हौली हौली करके छोटा भरा राव सिंह, रणजीत सिंह पैणा, उन्होंने असीं दिल्ली लिया। माता पिता भी आते सन पर उन्होंने दिल्ली की आबो हवा चंगी नहीं लगती सी, कुछ समा रेंदे सी फिर मुड़ के पिंड चले जाते सन। इत्थे रहिंदे हाँ, लाभ सिंह भी पढ़ता हैगा, रणजीत सिंह भी पढ़ता है। समा गुजरता है, माता पिता की उम्र भी बढ़ती है। सानू इंज लगता है कि हुण माता पिता नूं कल्ले छड़ना ठीक नहीं, माता पिता नूं भी असीं दिल्ली लैके आ जांदे हाँ। माता पिता इत्थे रहिंदे ने। पिता की उम्र माता तो 10 साल वड्डी सी, पर वो घटो घट 85-90 साल के बीच भी पिता जी तुरते फिरते सन। हौली हौली पिता जी की उम्र बढ़ती गई, पिता जी को कुछ तकलीफा भी हो गई। ऐसा भी समा आया, असं इलाज भी कराया, ऐसा भी समा आया कि पिता जी तुरन फिरन तो मजबूर हो गए। असी भावें पैसे के दम से पिता जी वास्ते वक्रा किराए से कमरा लिया, इनवेटर के कनैक्शन दिते, सारिया सुविधावां दित्तियां, पर जिहड़ी सेवा माता ने की वह असीं नहीं कर सकते। समा गुजरता है, पिता जी भी अकाल चलना कर जाते हैं। माता अजे तगड़ी है, उम्र भावें 80-85 साल की हो गई है, तुरदी है फिरती है। समा गुजरता है, असीं माता नूं यही बेनती करते हैं, माता तेरा सारा ही परिवार है, तेरा दिल चावे जिथे रहे। कुछ समा गुजरता है, साढ़े छोटे वीर रणजीत सिंह एम कॉम करते ने, उन्हां नूं सरकारी नौकरी मिलती है। उस समय माता पिता पिंड ही रहिंदे सन। जदों इह खबर माता पिता नूं दित्ती गई तो इन्ने खुश होए, इंज जापदा सी कि जिवें सारी उम्र की थकान दूर हो गई होवे, आस पूरी हो गई होवे, अरदास पूरी हो गई होवे, क्योंकि उन्हां दी दिली चाह सी कि मेरे बच्चे पढ़ लिख के कोई छोटी मोटी नौकरी करन। पर बहुत वड्डी नौकरी, TGT ट्रेन्ड ग्रेजुएट टीचर म्यूजिक रणजीत सिंह नूं मिली। समा गुजरता है, 2017 विच रणजीत दा विआह हुंदा है। असीं भरा विचार करदे हां कि रणजीत नौकरी ते जांदा है, पिछे नूं कल्ली है, इस करके माता नूं रणजीत दे नाल रखना है। माता उत्थे रहिंदी है, पर जदों कदी भी उन्हां दा दिल करदा है, भावें वड्डा भरा मोहन सिंह होवे, लाभ सिंह होवे, मेरे कोल ओह कदी भी आ जाया करदी सी। जिन्ने दिन उन्हां दा दिल करदा सी ओह रहिंदी सी, 2-3-4 दिन हफ्ता। इसी तरह ही कुछ दिन पहला रणजीत जी अपने घर के बीच मक्खी मच्छरों का जिहड़ा DDT का छिड़काव कराते हैं, माता मेरे को आ जाती है। उदों तक माता कुछ ठीक है, पर हौली हौली जिहड़ी सेहत है वह ढिल्ली होनी शुरू हो गई है। मैं देखता कि माता की थोड़ी याददाश्त भी कुछ घट हो रही है, कुछ भुलण लगी है। समा गुजरता है, रणजीत छिड़काव करा लैंदा है, रणजीत आंदा है कि माता हुण चलो घर दे छिड़काव हो चुका है। माता कहती है कि रणजीत मैं कुछ दिन इतने रहना है क्योंकि शहीदी समागम है। उस तो बाद छोटा भरा रणजीत ने अपना लाभ सिंह की कुड़ी का 20 नवंबर में विआह है, मैं यह सारा करके फिर तेरे को लावांगी। 1 नंबर में शहीदी समागम दी आरंभता होंदी है, माता तुर के तो नहीं आ सकी पर बैठे बैठे उतो ही कीर्तन श्रवण करती है। 2 नवंबर सोमवार का दिन होंदा है, मैं सवेरे उठता हाँ, सवेरे मैं कोसा पानी पीने की आदत है,
माता कहती है गिलास मैनू भी कोसा पानी दो, क्योंकि वह गैस की गोली लेंदी सी, दो तीन गोलियां लेंदी सी, गैस की गोली हो गई, विटामिन ताकत की हो गई, तो होर कोई बुखार हो गया। माता मैं गिलास पानी का देना हाँ, गोली पीती है, पानी पिया है। माता यह पानी मैं रोड़ देव, नहीं बेटा एक गोली होर मैं थोड़ी देर बाद पीनी है, ठीक है माता। 9 बजे तक मैं कम से जाना होंगे है, 9:45 का समा है। माता को पूछता कि माता हूँ ठीक है, तो उन्होंने जो आखिरी बोल हैं वो आप जी सामने रखता हाँ। माता कहती है बेटे हूँ मेरा कोई भरोसा नहीं, हूँ मेरा कोई भरोसा नहीं, तुसी बड़ी सेवा की है, तुसी बड़ी सेवा की है, इसका मैं खुलासा करता। तुसी दा मतलब केवल मैनू नहीं, वो सारे बेटा आते और इशारा करके कह रहे सन, ते हुण ते मैनू दवाइयां भी साथ नहीं दे रही हैं। माता मैं तैनू होर डॉक्टर तो दवाई ले दा, नहीं बेटा मैं होर डॉक्टर दवाई नहीं लैनी, मैं घर कह के जाता कि रंजीत नू बुलाओ, रंजीत नू पता है कि दवाई केड़ी वो दिलाते हैं, बाला जी तो उन्हां दा इलाज चल रहा सी क्योंकि पैनल ते सी, रंजीत आते ने बाला जी लै जाते ने, बाला जी उत्थे चैक करते ने, डॉक्टर डॉक्टर कहते ने आक्सीजन लेवल थोड़ा घट हो गया है, आक्सीजन लगेगा, आक्सीजन लगाते ने, उस तो बाद टेस्ट करते ने, कहते ने कि माता नू एडमिट कराना पड़ेगा, असं कहते हैं कर दो एडमिट, कहते ने इतने बैड खाली नहीं, किसी होर हॉस्पिटल ले जाओ, असं एम जी एस पंजाबी बाग इतने एडमिट कराते हैं, 2 तरीक शामी करीब 5 बजे 5 बजे एडमिट करा के आते हाँ, तो फिर 3 तरीक असं चारों भरा हॉस्पिटल जाते हाँ, डॉक्टर नाल मिलते हाँ, तो डॉक्टर कहते हैं कि और कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई ज़्यादा नहीं हैगी, बस इन्हों जी याददाश्त की प्रॉब्लम है, जी नीरो प्रॉब्लम है, ये हो चुकी है, इनू रिकवरी करना साड़ी कोशिश है, सानू साडे सामने एक चैलेंज है, असी कोशिश कर रहे हैं, पर सानू जो भी करना होए कि तुसी इस गल की अथॉरिटी देते हो, क्योंकि माता ऑक्सीजन सपोर्ट दे सी, वो कहते थे कि असं इन्हों वेंटीलेटर सपोर्ट दे भी लै सकते हाँ, तो तुसी इस चीज़ से राजी हो, असी उन्होंने अथॉरिटी देते हाँ, तुहानू जो जो करदा कर। 4 तारीख फिर सवेरे असी जाते हाँ, मिलते हाँ डॉक्टर नाल, मिल के आते हाँ, शामी करीब 5:45 बजे हॉस्पिटल तो फोन आता है कि तुसी जल्दी आ जाओ, मैं ते रजे दोनों निकलते हाँ, रस्ते फिर फोन आता है कि तुसी अजे आए नहीं, असी क्या रस्ते च, उन्होंने जिस तरीके मैं कहा मैं इंज लग्या, मैं रंजीत को कहा कि रंजीत मैं इंज जापता है कि भाणा वर्त गया है, रंजीत कहता नहीं भरा जी कोई पैसे जमा कराने होंगे या कोई टेस्ट कराना होगा, मैं कहा नहीं, उन्होंने बोलन मैं पता लग गया है कि कोई भाणा वर्त गया है, असं उसे पहुँचते हाँ, डॉक्टर मिलते हाँ, डॉक्टर का जवाब होता है आई एम सॉरी, असी माता को नहीं बचा सकते। सत संग जी, जिस तरह की मैं पहला दसिया कि मैं बुलारा नहीं, मैं तो केवल केवल अकाल पुरख का धन्यवाद करना आया हाँ कि अकाल पुरख ने अपने खजाने चो सवासा की इन्नी पूंजी माता नूं बख्शी कि उन्होंने खर्च कर दिया घट्टो घट्ट 95 साल लग गए, इन्नी पूंजी बख्शी, फिर उस तो बाद वो तुर के जाते ने, कोई सेवा नहीं लेंदे ने, माता जो है गल कह के निकली सी कि मैं हुण तुसी बहुत सेवा कीती है, मैनू इंज जापदा है जिवें मन बना के निकली होवे कि मैं हुण वापसी नहीं आना, मैं तुहाडे तो होर कोई सेवा नहीं लैनी। देखो जदों पिता दी सेवा दी वारी आती है तो आप करती है, जदों अपनी वारी आती है तो नहीं करांगे। अकाल पुरख का कोटान कोट धन्यवाद करते हाँ कि जिन्होंने माता इन्नी सेवा इन्हें समासा की पूजी बख्शी, तो असं आई साई सा भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हाँ। मेरे दिल में जोड़े माता के प्रति जोड़े उन्हें जीवन के बारे मैनू जो समझ से मैं आपके सामने रखी है, सो कोटान कोट अकाल पुरख का जिन्होंने
अपने चरणों में माता ने निवासा बख्शिया। मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा, तेरा तुझको सौंप दे या लागे मेरा। माता पहला भी उस कालपुर की अमानत सी, ते हुण भी उसकी अमानत है। माता नूं सदवीकार, अकाल पुरख अपने चरणों में निवासा बख्शन। ये जिहड़ी आप साध संगत सारे इकट्ठे होए हो, आप सारिया ने जिहड़ी अरदास कीती है, बिरती कदे ना होवई जन की अरदास। आप सारिया संतां दी अरदास ते राही माता नूं सदवीकार अपने चरणों में निवासा बख्शे। आई संतां दा बहुत बहुत धन्यवाद। साडे चेयरमैन साहब, मुखिया साहब ने आप सारिया दा वक् वक् कलोनियां तों पिंडां तों जड़े आए हैं, सारिया का धन्यवाद किया है। मैं विशेष तौर पर अपने पिंड पटकला तो आए हुए अमर सिंह, बलबीर सिंह और मेरे छोटे धारा सिंह, इन्हों का बहुत बहुत धन्यवादी हाँ, क्योंकि इन्हों असी दस नहीं सके। मैं सवेरे ही 8 बजे इन्हों फोन किया है, इस तरह करके माता चलाना कर गए हैं। यह कहें कि सानू पता तो लगे भी सानू प्रोग्राम का नहीं पता सी। मैं हाथ जोड़ के इन्हों अपनी पहल तो गलती मंगी कि मैं दस नहीं सकिया, तो बेनती की थी कि तुम गुरु की कृपा नाले को गड्डिया हैं, तुम आ सकते हो। बेनती प्रवान करते हैं, आज पहुंचे हैं, उन्होंने विशेष तौर से बहुत बहुत धन्यवाद है। सो बोलदियाँ बहुत सारिया गलतियां हो जाए, क्योंकि इमोशनल समा है, इस करके बहुत ज़्यादा बोल गया हुआ, किसी की शान में गुस्ताखी हो गई हो, मैं अनजान समझ के क्षमा करना, फतेह प्रवान करना। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। परम सत्कार योग गुरु प्यारी साध संगत जी, मैं कुछ बोलना नहीं हैगा, क्योंकि बाहर गेट पे आप सारे का शायद मैं धन्यवाद ना कर सका। आई हुई संगत विच कोई रह जावे, इस करके मैं सारे का हाथ जोड़ के बहुत बहुत धन्यवाद करता हाँ, जिन्हां ने अपना कीमती समा कढ के साढ़े इस दुख में शामिल होकर सानूं हौसला अफजाई किया है। मैं सारी संगत का तहे दिलों धन्यवाद करता हाँ, नाल ही बेनती करता हाँ कि जिहड़ी भी संगत आई है सारिया ने लंगर छके जाण की कृपालता करनी। कोई भी संगत बगैर लंगर छके जान की खेचल न करे, ये मेरी हर जोड़ सारी संतान के चरणा च बेनती है। मैनु आस है सारे ही मेरी बेनती नु प्रवान करोगे। आओ सारे ही फतेह बुलाइए, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।